मरते। सब तो ठीक यार, मगर इस दादा बेचारे की खांसी नहीं ठीक हो रही है। यदि इसका इलाज आप लोग के पास है तो कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताइएगा। इटिया लाओ रे। हाल आई था मिस्त्री, चिल्लाए लागत। देखिए ये है खांसी का पावर। अरे कुछ नहीं सही वही भाई यार, मैंने नीचवा से डायरेक्ट ऊपर आएगा। अरे कुछ नहीं सही वही भाई यार, मैंने नीचवा से डायरेक्ट ऊपर आएगा। अरे देखो देखो तो कहीं तो नहीं सही भाई ना, वही उड़ गए हो। अरे यार नहीं, क्या उठाओ का लेके चलो अंदर बा। यार बहुरा ना अब निकल यार, निकलो तो बताइए हम। निकाल निकाल ये कागज। अरे यार मैं कब फंसाई के बाद हटा हटा मरते नहीं का एकदम ऐसे हो। चुतिया वाली काम कर रहे थे। कहाँ गए यार? तू रसरिया कहाँ फंसाए पर बहुरा हो एकदम से। खसिया में मार खारी तो वही कमा कर रहा था तू। अरे ये कब मांगे रहे हो? अरे तो क्या ले क्या, चल अच्छा चल। तू रसरी पकड़े हो, हम नहीं पकड़े, हम तो छोड़ा मत रहे। मिस्त्री काय कथा रही मरगवा। अरे यार यार ये कहाँ आई गए मरते। यार हम मसाला लावे पठे तू बुआरम का घुस रहा मर दे। कहाँ गए चाचा? वहाँ कहाँ गया हो यार? अरे तो ये क्या करे थे बाबू? अरे मत देवलिया तिरछा जोड़ा हो यार। बताओ जोड़ल के देवलिया के टियर कहा था चुतिया है, लेबर खतरा हो। अच्छा मर दे, छोड़ो चलो हमें सीमेंट नीचे वाला दाई दो। हाँ चल चल दुआ दी चल। अब सीढ़िया जाबो कि हमरे सथवा? तो तेरा सथवे तो चला बे। चलो। यह कहाँ ले यार, हम तो सीढ़िया साहब क्या तो रहा अपने कहा थे कि सथवा चल बे। हवा चले क्या पैदल आवे कह रहे हैं। अच्छा चलो उठवाओ। कहाँ गए? बरवा उठते ना है यार ऊपर आ ना चढ़ के उठवाओ तो भाई नीचे वाला उठवाओ। ना ना यार नहीं चलो अरे तू कहा यार, हम सिर में उठाओ क्या ड्रमवा का उठाए? पनिया मारे खाए। रख रख अब चलो उठाओ। अरे एक बार हम कहाँ से आई गए? ये कहाँ गए वो? यार ये आई जाने यार। ऊपर आ क्या कर रहा था भैया? सीढ़ी नहीं है ना सीढ़ी उड़ी है वो, खास के जैसे पहुंचा वैसे आई जाए। अच्छा रुक जा, आया खांसी तो पाद ना मारी। खास आई जावे बाबू। चला मिस्त्री। अरे पहुंच गया बोलवा किया लदाई सो तो का। अरे ना सुन तो रखा तालिसी थोड़ी हन। हाँ चलो चलो। अरे यार तू उठाया बूढ़ पुरनिया, हम अच्छा नहीं लगता हम ले ली। ना रह हमारा काम हो करे दे। कहाँ गए? अरे अब वही तक हमें ले जाए तो चलो। चलो नाच कम से कम लई तो आए, पूरा दुनिया घुमाएगा ना तो आका छुए रहे हम। तो ही तो पकड़े रहे चूतिया कहू का। कचर दीस बाऊ तूर दी दहिया भर रे दादा हो।